हेलो एवरीवन, वार्म वेलकम बैक अगेन टू जायका का तड़का। आज हम लाए हैं केसर की चाय, मतलब केसर की अदरक वाली चाय, जो कि मैंने पहली बार अपनी लाइफ में सुनी है विद दिस लवली मॉम है कीर्ति अग्रवाल जी। एंड ये देखिए उन्होंने सब कुछ रेडी कर रखा है। आई जस्ट हैड दिस टी एंड इट्स सुपर डिलिशियस। सो लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। पहले आधा कप पानी लेंगे, अब पैन में डालेंगे, उसको बॉईल दिलाएंगे। अच्छा, बॉईल करेंगे। और क्योंकि कीर्ति अग्रवाल जी जॉइंट फैमिली में रहती हैं, सो मेरे को एक बहुत ही नया कॉन्सेप्ट पता चला है, विच इज़ कि दूध और पानी को जब सुबह सुबह दूध आता है तो आप 2 भगोनी में कर देते हैं और फिर पानी उसके अंदर मिक्स करके रखते हैं। चाय एक भगोनी में अलग, एक भगोनी में पानी और दूध साथ में मिक्स करके बॉईल दिलाते हैं, जिससे कि चाय इजीली बन जाती है और बहुत जल्दी बनती है। बहुत जल्दी बन जाती है। सो ये देखिए, ये पहले के जॉइंट फैमिली के कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि अभी भी यूज़ करे जाते हैं। इसके अंदर पत्ती जैसे चाय बनाते हैं वैसी चाय बनानी है। चीनी डाली, चीनी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। उसको बॉईल होने देंगे, फिर उसके अंदर दूध ऐड करेंगे। अच्छा, तो ये देखिए दूध और पानी को पहले से अगर आप सुबह डिवाइड कर देंगे और उसको बॉईल करके रखेंगे, तो पहले के ज़माने में ये इसलिए होता था कि कोई गेस्ट आते रहते तो चाय भी फटाफट बन जाए, है ना, फटाफट बनती रहे। यही कॉन्सेप्ट है। इसके अंदर जब उबाला आ जाएगा तो अपन दूध डाल, इलायची जो कि पहले से पीस के रखी हुई है, अच्छा, उसके अंदर चाय के अंदर ऐड ऑन कर देंगे। पिसी इलायची, कार्डमम, जब चाय में अच्छे से उबाला आ जाए उसके बाद अदरक डालते हैं, नहीं तो चाय फटने का डर रहता है। अब इसके अंदर अदरक, अदरक डाल लिया है। चाय बिल्कुल तैयार है। अब गैस को बंद करके एक कंटेनर लेंगे, उसके अंदर केसर की पत्ती इसके अंदर चाय छानेंगे केसर की पत्ती डाल के। अच्छा, केसर की पत्ती यहाँ डालते हैं और फिर अब देखिए चाय छान रहे हैं हम। चाय रेडी। 1-2 बार डाल के कप में हिला लेंगे, जिससे केसर का फ्लेवर पूरी चाय में अच्छे से आ जाएगा। तो ये देखिए चाय बिल्कुल रेडी है। केसर वाली चाय रेडी है आपके लिए। अदरक की चाय एंजॉय करिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। मैंने खुद ने आज पहली बार ये चाय पी, दैट्स व्हाई आई एम डूइंग दिस वीडियो। It's a must try and do let us know your feedback guys with this lovely mom here who has made kesar ki chai ready garma garam served for you.